एक बार की बात है। एक समझदार तोते ने सोचा कि वह अपना खुद का अमरूद का बगीचा लगाएगा। वह रोज मेहनत से मिट्टी खोदता, बीज बोता और हर पौधे को प्यार से पानी देता। कुछ महीनों बाद उसका बगीचा हरा भरा हो गया। हर पेड़ पर ढेर सारे मीठे मीठे अमरूद लटकने लगे। पूरा जंगल उस बगीचे की खुशबू से महक उठा। सब जानवर तोते की मेहनत और लगन की तारीफ करने लगे। तोता मुस्कुराकर बोला, मेहनत का फल हमेशा मीठा होता है। उस दिन से वो बगीचा पूरे जंगल का सबसे सुंदर स्थान बन गया। फिर भी किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं